नमस्कार दोस्तों, मैं संजय नुनहरा फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल टेक नुनहरा में। तो चलिए दोस्तों, फिर से लेकर आया हूं आज कुछ नई और गर्मा गर्म खबरें टेक्नोलॉजी की दुनिया से। और दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत सारे कुछ डील्स एंड ऑफर्स भी लेकर आए हैं, क्योंकि अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की सेल शुरू हो रही है इसी 3 अक्टूबर से, अमेजॉन की 4 अक्टूबर से, और फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डेज आपको देखने को मिलेंगे 3 अक्टूबर से। तो दोस्तों, बहुत सारे डील्स एंड ऑफर्स हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि हम आपके लिए क्या ऑफर्स लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की भी टेक न्यूज। तो दोस्तों, आज की पहली खबर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की सेल शुरू हो रही है, उसी से रिलेटेड है। अमेजॉन इस बार अपनी अमेजॉन ग्रेट इंडिया फेस्टिवल सेल में दोस्तों बहुत सारे प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहा है। अमेजॉन अपने खुद के भी कई प्रोडक्ट हैं, जैसे अमेजॉन इको शो 15, हेलो व्यू एंड एस्ट्रो रोबोट जैसे बहुत सारे प्रोडक्ट इस बार आपको देखने को मिलने वाले हैं अमेजॉन फेस्टिवल सेल में। तो दोस्तों, ऐसे ही फ्लिपकार्ट पे भी आपको बहुत सारे प्रोडक्ट पे डिस्काउंट, भारी डिस्काउंट देखने को मिलने वाला है। तो अगर आप भी इन दोनों सेल का इंतजार कर रहे थे दोस्तों, तो ज्यादा दूर नहीं है, 3 तारीख आप अपने मनपसंद प्रोडक्ट को इस पे चूज कर सकते हैं और भारी डिस्काउंट्स का मजा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आप कौन कौन से प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके कौन से फेवरेट प्रोडक्ट हैं जिनको आप इन सेल में खरीदना चाहेंगे। हमें इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। और दोस्तों, आज की अगली खबर है Xiaomi की तरफ से। Xiaomi का मोस्ट अवेटेड फोन Xiaomi 11 Lite NE 5G आज भारत में लॉन्च कर दिया गया है। तो दोस्तों, बड़ा ही खूबसूरत फोन है, सच में आप देखते ही इसके फैन हो जाएंगे। इतना खूबसूरत, लाइटर एंड स्लिमर ये फोन है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। बाकी स्पेसिफिकेशन की अगर बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.55 इंच की FHD प्लस 10 बिट एमोलेड डिस्प्ले। और दोस्तों, ये डिस्प्ले डॉल्बी विजन और HDR10 प्लस को भी सपोर्ट करती है। और हाई रिफ्रेश रेट की बात करें तो इसमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी आपको मिलता है। तो दोस्तों, कमाल का डिस्प्ले है, पूछिए मत। अगर आप ये फोन जब यूज करेंगे तब आपको पता चलेगा कि जो डिस्प्ले है इसकी कैसी है। और साथ ही 64 MP का ट्रिपल रियर कैमरा आपको इसमें मिलता है। साथ ही 8 MP का अल्ट्रा वाइड शूटर और 5 मेगापिक्सल का टेली मैक्रो लेंस, यानी कि टेलीफोटो और मैक्रो दोनों एक ही में आपको मिलते हैं। और दोस्तों, कैमरा क्वालिटी की और उसके कुछ स्पेशल फीचर की बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं 50+ डायरेक्टर मोड, यानी कि आप इसमें फिल्म शूटिंग जैसे कुछ फीचर्स होते हैं डायरेक्टर मोड, वो आपको इसमें मिलते हैं। आप उनका यूज करके एक बेटर वीडियो शूट कर सकते हैं। और दोस्तों, प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको मिलता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 778G 5G प्रोसेसर। ये प्रोसेसर दोस्तों बहुत सारे फोनों में देखने को आपको मिल रहा होगा, कई फोन इस पे लॉन्च हो चुके हैं। काफी जबरदस्त प्रोसेसर है, मजा आ जाएगा। और दोस्तों, बैटरी की बात करें तो 4250 mAh की बैटरी भी 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ आपको इसमें देखने को मिलती है। दोस्तों, बहुत सारे फीचर आपको इस फोन में देखने को मिलते हैं। अगर प्राइस की बात करें, Xiaomi ने इनका प्राइस 6GB 128GB वेरिएंट के लिए 26,999 रुपए रखा है। वहीं अगर आपको 8GB 128GB वाला वेरिएंट चाहिए तो उसके लिए आपको चुकाने पड़ेंगे 28,999 रुपए। दोस्तों, प्राइस वैसे थोड़ा ज्यादा है, पर कंपनी ने जो फर्स्ट सेल इनकी होने वाली है, जैसे कि अभी फ्लिपकार्ट और अमेजॉन पे जो इनकी सेल शुरू होने वाली है, तो 3 अक्टूबर को इनकी पहली सेल होने जा रही है। और दोस्तों, इंट्रोडक्टरी प्राइस की अगर बात करें तो इफेक्टिव प्राइस आपको 2000 और 1500 के डिस्काउंट के बाद, यानी कि 3500 रुपए के डिस्काउंट के बाद ये मिलने वाला है आपकी स्क्रीन पे। तो दोस्तों, 1500 रुपए का दिवाली ऑफर और 2000 रुपए का बैंक ऑफर लगाने के बाद ये आपको 23,499 रुपए में पड़ने वाला है 6GB वाला वेरिएंट। तो दोस्तों, बुरा नहीं है फोन, अच्छा प्राइस है अगर आप बैंक ऑफर लगा लेते हैं तो। और जो इंट्रोडक्टरी प्राइस है अगर आप उसी पे इसको परचेस कर लेते हैं तो बहुत अच्छा फोन है दोस्तों। मेरी सलाह है कि आपको इसकी तरफ देखना चाहिए। और दोस्तों, अगली खबर है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग ने भी अपने 2 5G फोन भारत में लॉन्च कर दिए हैं, F42 5G और M52 5G। दोस्तों, ये दोनों ही फोन भारत में लॉन्च हो गए हैं। अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो F42 5G में आपको मिलती है 6.6 इंच की FHD प्लस डिस्प्ले विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ही MediaTek का Dimensity 700 5G प्रोसेसर और 64 MP का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, 5000 mAh बैटरी विद 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ।
और दोस्तों अगर प्राइस की बात करें तो इसमें भी आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, 6GB 128GB और 8GB 128GB। 6GB वेरिएंट के लिए आपको चुकाने पड़ेंगे 20,999 रुपए, वहीं 8GB वाले वेरिएंट के लिए आपको देने पड़ेंगे 22,999 रुपए। पर दोस्तों लॉन्च ऑफर में ये आपको 17,999 और 19,999 में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों सभी पे ऑफर दिए जा रहे हैं, यही सही समय है अपना मनपसंद फोन लेने का। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं इसमें तो आप इसकी तरफ देख सकते हैं। अब दोस्तों अगर बात करें सैमसंग गैलेक्सी M52 5G की, तो इसमें आपको मिलती है 6.7 इंच की FHD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले विद 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ ही इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G 5G प्रोसेसर देखने को मिलता है। दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। साथ ही 64 MP का ट्रिपल रियर कैमरा, जिसमें 12 MP का अल्ट्रा वाइड और 5 मेगापिक्सल मैक्रो सेंसर भी आपको मिलता है। साथ ही 32 MP की सेल्फी भी आपको इसमें देखने को मिलती है। दोस्तों सेल्फी सैमसंग ने काफी कमाल की दी है, इनकी सेल्फी कैमरा बहुत ही अच्छा होने वाला है। और दोस्तों 5000 mAh बैटरी भी आपको इसमें दी गई है, साथ ही 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। पता नहीं सैमसंग 25 वॉट से कब आगे बढ़ेगा, इससे ज्यादा वो फास्ट चार्जिंग नहीं देता है, पता नहीं क्यों। पर मेरा मानना है कि सैमसंग को अब थोड़ा और दूसरी कंपनियों की तरह ही फास्ट चार्जिंग देनी चाहिए, यानी 33 वॉट कम से कम या 45 वॉट या 65 वॉट तक भी अब तो मिलने लगा है। तो सैमसंग को भी इस पर विचार करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। आप क्या कहते हैं दोस्तों, कमेंट में मुझे बताइए। अब दोस्तों अगर बात करें इसके प्राइस की, तो इसका भी 6GB 128GB वाला वेरिएंट 29,999 रुपए में मिलेगा। साथ ही 8GB वाला वेरिएंट के लिए आपको 31,999 रुपए चुकाने पड़ेंगे। पर दोस्तों हाँ, इन पे भी इंट्रोडक्टरी ऑफर आपको मिल रहा है, यानी कि इन पे भी आपको 3,000 रुपए तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये फोन भी बहुत अच्छा है, पर थोड़ा सा मुझे महंगा लग रहा है, प्राइस थोड़ा सा हाई है डिस्काउंट के बाद भी, अगर कंपटीशन की बात करें तो, क्योंकि यही प्रोसेसर आपको 22-23 हजार रुपए में मिल रहा है कई फोन्स में। पर सैमसंग आपसे थोड़े से ज्यादा पैसे ले रहा है, पर सैमसंग थोड़ा अपने नाम का पैसा लेता है, क्योंकि थोड़ा ज्यादा फेमस है और थोड़ा सा ट्रस्ट करते हैं लोग। और सैमसंग के जो फैन हैं तो सैमसंग का जो फोन लेना पसंद करते हैं वो ले सकते हैं। पर मेरे हिसाब से मैं तो इतने पैसे इस पे खर्च नहीं करना चाहूंगा। पर हाँ, ये आपकी मर्जी है, अगर आप लेना चाहते हैं तो ठीक है, आप इसकी तरफ देख सकते हैं। क्या आप लेना चाहेंगे ये फोन इस प्राइस पर, कमेंट में बताइएगा। और दोस्तों अगली खबर है गेमर्स के लिए। अगर आप गैरीना फ्री फायर के फैन हैं, यानी कि अगर आप वो गेम खेलते हैं, तो आपके लिए है खुशखबरी, गैरीना फ्री फायर मैक्स अब अवेलेबल हो गया है। आप डाउनलोड कर सकते हैं इस गेम को और खेल सकते हैं। तो अगर आप गैरीना फ्री फायर मैक्स का इंतजार कर रहे थे, तो अब वो डाउनलोड के लिए अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों मजा लीजिए गेम का। और दोस्तों आज की आखिरी खबर है Realme की तरफ से। Realme ने भी अपने कई प्रोडक्ट ऑलरेडी लॉन्च कर दिए हैं और कई अभी उनके प्रोडक्ट लॉन्च होने वाले हैं। तो दोस्तों अभी कुछ उड़ते उड़ते रूमर्स आ रहे थे कि Realme अपनी वॉशिंग मशीन भी भारत में लॉन्च करने जा रहा है। तो दोस्तों फ्लिपकार्ट पर ये मेंशन हो गई, इसका जो प्राइस है वो लीक हो गया, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो दोनों ही वॉशिंग मशीन का जो प्राइस है आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। दोस्तों अगर इन प्राइस पे ये वॉशिंग मशीन आती है तो शायद लोग इसमें जरूर इंटरेस्ट लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही नए जमाने की वॉशिंग मशीन हैं दोस्तों। बाकी इनके बारे में कोई सूचना जैसे ही और आएगी बाहर निकलकर, हम आपको सबसे पहले बताएंगे। तो ऐसी खबरों को दोस्तों जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और हमारे वीडियोस को लाइक किया कीजिए अगर आपको पसंद आते हैं तो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर सभी जगह आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं टेक नुनहरा के नाम से। तो दोस्तों आज की खबरें समाप्त हो गई है, पर जाते जाते कुछ डील्स एंड ऑफर्स हैं वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं। इनमें से अगर किसी भी प्रोडक्ट में आपका इंटरेस्ट है तो यही सही समय है, आप इनकी तरफ देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे आपसे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। Thumbs up this video. और दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर बजाइएगा, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की सभी नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल जाए। धन्यवाद।